गर्मी बहुत सख्त है, बकरे की ईद बिल्कुल करीब है, लोग कहते हैं खरीदारी नहीं होती, सब कुछ हो रहा है। अल्लाह का शुक्र है, खरीद भी रहा हूँ, बेच भी रहा हूँ। आज सुबह स्टेटस लगाए, ये बिके चौधरी जो लोग कहते हैं तो नहीं बिकता, सब कुछ बिक रहा है, सब कुछ बिक रहा है। देखिए सख्त गर्मी थी तो मैं गाड़ी के अंदर एसी चलाकर बर्ड्स लेकर आया। यहाँ से अब मौसम बेहतर हुआ है, अब कासिम लेकर जाएगा, मजीद डब्बे वहाँ पे जा रहे हैं। अब हमारे पास अलबेक का डिलीवरी बॉय सर एक कलर कॉम्बिनेशन अलबेक दी है, लेकिन सर एक ट्रेनर मोहम्मद बिन सलमान सऊदी, क्या बात, छा गया छा गया।